के खराटे की वजह से मैं पूरी रात सो नहीं पाती हूँ। मोटा इतना जोर जोर से खराटे लेता है, मैं अच्छे से नहीं सो पाती हूँ और पूरा दिन ज़ॉम्बी जैसा फील होता है। मैं क्या करूँ, मेरे डार्क सर्कल आ गया है। अरे बोबो, तुम्हारे चेहरे का रंग क्यों उतर गया है? तुम्हारी आंखों के नीचे डार्क सर्कल आ गया है। क्या हुआ है तुम्हारे साथ? तुम्हारा नींद अच्छे से पूरी नहीं हुआ है क्या बोबो? ये सब तो तुम्हारी वजह से ही हुआ है डूडू। तुम नहीं जानते हो तुम कितने जोर से खराटे लेते हो पूरा रात। मुझे तो अच्छे से नींद भी नहीं आती है तुम्हारे खराटे की वजह से। ओहो बोबो, नींद में मैं क्या करता हूँ मुझे कैसे पता चलेगा? मैं खराटे लेता हूँ या क्या करता हूँ ये तो तुम्हें ही पता चलेगा ना। मैं तो सो जाता हूँ बहुत ही ज्यादा गहरी नींद से। हाँ रे मोटा, इसलिए तो तुझे कुछ भी नहीं पता है। लेकिन तुम्हारे खराटे के वजह से मैं नहीं सो पाती हूँ, इसलिए ही मेरी हालत ऐसी हो गई है। अच्छा कोई बात नहीं बूबू, आज मेरा हॉलीडे है, मैं घर का पूरा काम कर दूंगा। तुम जाके सो जाओ। नहीं, अब सोने से मुझे नींद नहीं आएगा। रात में मुझे अच्छे से नींद नहीं आती है और पूरा दिन मैं ज़ॉम्बी जैसा घूमती रहती हूँ पूरी घर में। अरे हाँ रे मोटकी, इसलिए तो मैं तुझे कह रहा हूँ जाके सो जा। मैं घर का पूरा काम कर लूँगा, तू फिक्र क्यों ले रही है? नहीं, तुम्हें काम करने की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं ही सारा काम कर लूँगी। अरे बोबो, तुम्हें देखकर मुझे ठीक नहीं लग रहा है। काम करते वक्त सर चकरा के तुम गिर जाओगी, तब बहुत बड़ी परेशानी हो जाएगा ना। तुम्हें काम करने की जरूरत नहीं है, तुम जाके सो जाओ, मैं सारा काम कर लूँगा ना। अच्छा ठीक है, तुम इतना बोल रहे हो तो मैं सो जाती हूँ। तुम आराम से काम खत्म कर लेना डूडू, ठीक है ना? और खाना भी बनाकर खा लेना। मेरी नींद पूरी नहीं हुई है, इसलिए मुझे खाना खाने की कोई भी इच्छा नहीं है अब। हाँ ठीक है बुबु, तुम सो जाओ आराम से। Few moments later। बुबु, तुमने नमक कहाँ पर रखे हो? मुझे नहीं मिल रहा है। मुझे पता था पहले से ये मोटा डूडू मुझे सोने नहीं देगा, एक भी काम सही से नहीं कर पाता है ये। किचन में ही है डूडू, ऊपर शेल्फ में देखो। ओह हाँ बुबु, मुझे मिल गया है, तुम सो जाओ, मैं डिस्टर्ब नहीं करूँगा। After few minutes। बुबु, ओह बुबु, मुझे सब्जियाँ नहीं मिल रहा है। हे भगवान, ये मोटा मुझे सोने नहीं देगा। तुम जाओ यहाँ से, तुमने बहुत कुकिंग कर लिया है डूडू, मैं ही कुकिंग करूँगी, जाओ तुम यहाँ से जाओ। हाँ, अब जब तुम इतना बोल ही रही हो बुबु, तब मैं यहाँ से चला जाता हूँ, तुम ही कुकिंग करो। मोटा डूडू कोई भी काम का नहीं है, कोई भी काम का नहीं है ये मोटा डूडू। एट नाइट। हे भगवान, मैं कैसे सोऊंगी? मोटा, तू अपना नाक मुंह बंद रख।